कैसे पड़े हो बे? इतना काहे खा लेते हो अपने हैं? राजा से ऐसे बात करोगे? कौन राजा? तुम्हारी इतनी गलती की वजह से तुमको दीवार में चूना लगवा दिया अबे होगा। कुछ तो कह चुनवा रही है दिया सुना होगा है भाई। अगली बार। चुनवा दिया तो होगा। वैसे तुम हम लोग के राजा हाँ कैसे हो? खाना खाने की वजह से इसका दिमाग सही कह रही घूमने है दो भाई इसे। ये। राजा का राजा खाना तो है ही ना। बिल्कुल घोर के अबे अपमान। खा ले। घोर अपमान। हाँ वही और अपमान। अच्छा महाराज आप बताएं हमारे